रानू मंडल बायोग्राफी एंड रियल स्टोरी। सब्सक्राइब कीजिए इंटरनेशनल आईएनआर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकॉन को नए वीडियो की जानकारी पाए सबसे पहले। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। आज मैं एक वायरल वीडियो की टॉपिक लेके आया हूँ आप लोगों के सामने। आप लोग प्लीज इस वीडियो को अंत तक देखिए। इस वीडियो के बारे में मैं काफी खुलासा करने वाला हूँ इस वायरल वीडियो के बारे में। ओके फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट। Birthplace of Ranu Mandal. Birthplace of Ranu Mandal. Ranu Mandal was born in a Christian family on November 5, 1960 in Ranakhat, West Bengal, India. She was born in a poor family. Renu Maria Mandal. Hello friends, I am Joyant K. Age 59 years, birthplace Ranaghat, West Bengal, India. Education na occupation singer, internet star, notable or Happy Hardy, and he known for एक प्यार का नगमा है। Height 5.3 inch. Husband बाबुल मंडल। कुछ ही दिनों पहले एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ था, जहां कलकत्ता स्टेशन पर एक गरीब महिला लता मंगेशकर का गाना प्यार का नगमा गाती दिख रही थी। सभी लोग उनकी आवाज से प्रभावित रह गए। इसे सोशल मीडिया की ताकत ही कहिए। और वो महिला न सिर्फ मशहूर हो गई है, बल्कि म्यूजिक डायरेक्टर सिंगर हिमेश रेशमिया ने उनके साथ एक गाना भी रिकॉर्ड कर दिया है। फ्रेंड्स, और एक बार इस रानू दीदी का जो वीडियो इस लोगों ने ये वीडियो क्लिप लिया था, उनके बारे में किसी ने बताया नहीं आज तक। लेकिन वो व्यक्ति कौन था उसको बताना बहुत जरूरी था। वो आदमी महान व्यक्ति है। वो महान व्यक्ति क्या है, कौन है, आपको आज मैं दिखाने वाला हूँ। ओके फ्रेंड्स, और एक बात मैं बोलने जा रहा हूँ, जब रानू अभी कामयाब होने लगा है, तब रानू दीदी का घर का आदमी अभी देखना सब उसको ढूंढ के आएंगे। जब वो रेलवे स्टेशन पर बैठ के गाना गा रहा था, उस टाइम किसी ने मदद करने के लिए नहीं आया था। दीदी का घर का आदमी या उसका बेटी। आज बेटी ने को अभी फेमस होने के बाद बेटी ने उसको पहचान लिया है 10 साल के बाद। ऐसा क्यों है? माँ तो माँ है, माँ जैसा कोई नहीं है। अपना मॉम डैड को जरूर याद रखना है, कभी उसको भूलना नहीं। फ्रेंड्स, मैं यही कहना चाहता हूँ। यदि मेरा इस वीडियो पर कुछ मैंने गलत बता रहा हूँ तो मुझे कमेंट करके बताइए। ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए और दूसरे को मालूम हो सके कि ऐसा है कि नहीं। आदमी फेमस होने से उसको मदद करना चाहिए, ना फेमस होने से मदद नहीं करना चाहिए, ऐसा नहीं है। आदमी को अपने जैसा सम्मान करना जरूरी है, इम्पोर्टेंट है। ओके फ्रेंड्स, मैं आज का वीडियो यही मैं आज में समाप्त करने जा रहा हूँ। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।